ये वाला। तो एक पैर पे प्रेशर ज़्यादा लगता है आपको? हाँ। ठीक ठीक। इस पैर पे पूरा प्रेशर नहीं डाल सकता मैं अपने। अगर पूरा प्रेशर डालूंगा तो मेरी नस में बहुत दर्द होता है, खिंचाव सा महसूस होता है? खिंचाव सा महसूस होता है, सुनपन, झंझनाहट ऐसा भी होता है? झंझाट सब होता है इस वाले पैर में। ठीक ठीक। इसमें ऐसा हुआ है, L4 L5 S1 के बीच में जो नर्व आती है ना, उसको बोलते हैं साइटिका नर्व। ठीक है, वो साइटिका नर्व आपकी जो है ना L5 S1 के बीच में ना कंप्रेस हो गई, हल्की सी माइनर सी दब गई है, जिसकी वजह से आपको सुनपन और झंझनाहट पूरे पैर में नीचे तक फील होता है।